नमस्कार दोस्तों। मैं डॉक्टर विनायक कुबल, एमडी मेडिसिन, स्पंदन हॉस्पिटल बदलापुर से आपके सामने उपस्थित हूँ। आज का जो वीडियो है वो हमने एक ऐसे टॉपिक पे बनाया है जो पिछले 2 से 3 महीने आपको बहुत परेशान कर रहा है, और वो है आम सर्दी खांसी बुखार। मैं आम इसीलिए कह रहा हूँ कि सर्दी खांसी और बुखार तो बहुत ही कॉमन चीज है। हमने कई सारी बार इसका सामना किया है, लेकिन फिर आज क्यों जरूरत पड़ रही है? जरूरत इसलिए पड़ रही है कि हम उसका पैटर्न बदलते हुए देख रहे हैं। हम इस बीमारी के कारण ज्यादा देर तक त्रस्त रह रहे हैं, हमें परेशानी हो रही है, और हम कभी कभी गलत चीजें कर रहे हैं, जैसे कि ओवर द काउंटर जाके एंटीबायोटिक्स खाना। खासकर इस विषय को समझने के लिए ये वीडियो मैंने आपके सामने प्रस्तुत किया है। जब कोई भी आदमी सर्दी खांसी बुखार से व्यस्त है, कॉमन चीज होती है वायरल इन्फेक्शंस। और अभी देखा गया है कि 60 से 70% वायरसेस हमें तकलीफ दे रहे हैं, और ये वायरसेस नए वायरसेस भी है जैसे कि H3N2, पुराने भी है जैसे कि स्वाइन फ्लू का H1N1, या कोविड वायरस का नया वेरिएंट जो अभी भारत में है, जिसे हम XBB.1.16 कहेंगे, और तमाम रेस्पिरेटरी वायरसेस जो इसके पहले हमको तकलीफ देते थे। जब वायरस हमारे शरीर में जाता है तो सबसे पहली चीज जो होती है वो है हमारी इम्यून सिस्टम उसको पहचानती है, उसके खिलाफ लड़ती है, और उसे बढ़ने नहीं देती। तो अगर आपकी इम्यून सिस्टम परफेक्ट काम कर रही है तो डेफिनेटली ये वायरस आपको ज्यादा तकलीफ नहीं देगा, और 2 से 3 दिन में आपकी परेशानी दूर हो जानी चाहिए। लेकिन कोविड के पश्चात हमारी इम्यून सिस्टम बहुत ही एग्रेसिवली हमको तकलीफ दे रही है, जिसके वजह से इन्फ्लेमेशन होता है, फेफड़े में सूजन होती है, और हमें तकलीफ हो रही है, और हम ज्यादा परेशान हो रहे हैं। टेस्टिंग करना बहुत जरूरी है। आपके डॉक्टर के पास जाना और सही इलाज करना बहुत जरूरी है। ब्लड टेस्ट जैसे कि सिंपल सीबीसी, सीआरपी और चेस्ट एक्सरे काफी सारी इंफॉर्मेशन दे जाता है, स्कैन करने की जरूरत नहीं पड़ती। लेकिन लंग फंक्शन टेस्ट जैसे कि पल्मो स्कैन, जो हमारे फेफड़े की जो इम्पीडेंस और रेजिस्टेंस है वो गिनता है, वो हमें बताता है कि हमारा फेफड़ा कितनी अच्छी हालत में है, और क्या हम बढ़ता प्रदूषण और बढ़ते वायरसेस को झेल पाएंगे। अगर ना, तो उसकी ट्रीटमेंट करना उतनी जरूरत है। तो अगर ये टेस्ट, ब्लड के टेस्ट और लंग फंक्शन टेस्ट जैसे कि पल्मो स्कैन अगर हम करेंगे और हमारी डॉक्टर की सलाह लेंगे, तो हम इस सर्दी खांसी बुखार को अच्छी तरह से झेल पाएंगे। उसी की तरह से हमको ये भी समझना है कि जो पेशेंट्स के डायबिटीज या ब्लड प्रेशर या अलग दवा या ऑटो इम्यूनिटी ले रहे हैं, वो इसका ज्यादा उनको इसकी ज्यादा परेशानी होने वाली है। तो ऐसे लोगों को तो डेफिनेटली डॉक्टर को दिखाना चाहिए, और ओवर द काउंटर जाके एंटीबायोटिक्स नहीं लेने चाहिए। जब हम एंटीबायोटिक्स लेते हैं और जब उसकी जरूरत नहीं होती, तो ना केवल वो हमारी इम्यून सिस्टम को ठीक से काम करने नहीं देता, हमारे शरीर के अंदर के जो हमारे नेचुरल माइक्रोबायोम है उसको भी वो तकलीफ देते हैं, और एक एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस बढ़ते जाता है। आईसीएमआर और भारत की अनेक हेल्थ सेवाओं ने हमें काफी देर से चेतावनी दी है कि कृपा करके ओवर द काउंटर एंटीबायोटिक्स ना ले। तो दोस्तों, अगर आपको सर्दी खांसी बुखार से परेशान हो रहे हैं, आपको वक्त लग रहा है, उसके पीछे का कारण ढूंढिए, ना कि केवल जाके लोकल केमिस्ट के पास एंटीबायोटिक्स खाना। ये गलत चीज है। अपने डॉक्टर की सलाह ले और टेस्ट करके आपका प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ढूंढिए। थैंक यू।